और इन लोगों को यहाँ छोड़ के जाने का मन भी नहीं कर रहा है। और क्या करें, इनको तो रखना ही है क्योंकि फिर से नया नया जो चिक्स हैच हो रहा है उन लोगों को भी लेके जाना है, तो इसलिए तो रखना ही पड़ेगा। तो हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं दीपंकर और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पैरट दीपंकर। और मैं दीपंकर करता हूं आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल पैरट दीपंकर में बहुत बहुत स्वागत। फ्रेंड्स, लगभग 2 महीना पहले मैं मेरा बर्ड फार्म से एक सन कॉर्नियर का चिक एंड 2 अफ्रीकन ग्रे पैरट का चिक्स घर में लेके आया था हैंड फीडिंग करवाने के लिए। तो अभी वो लोग थोड़ा बड़े हो चुके हैं और सेल्फ फीडिंग में आ गया है, मतलब वो लोग खुद का खाना खुद खा सकते हैं। तो अभी वक्त आ गया है फिर से मेरा फार्म में उन लोगों को शिफ्ट करने के लिए। तो सोचा आज एक संडे है, छुट्टी का दिन, मैं मेरा फार्म में जा रहा हूँ अभी। तो इन चिक्स को भी साथ लेके जाएंगे और वहाँ जाके छोड़ देंगे एक थोड़ा बड़े केज में, ताकि आराम से रह पाए और सही तरीके से खाना भी प्रोवाइड करेंगे। और सोचा इसका भी एक वीडियो बना लूँ और आप लोगों के साथ शेयर करूँ, तो इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो पहले चलिए देख लेते हैं एक बार वो 3 चिक्स का मतलब ग्रोथ कैसे हुआ, और मैंने ले भी लिया है मतलब कैरी करने के लिए। तो चलिए एक बार दिखा देते हैं। मैं इन लोगों को बाइक पे लेके जाने वाला हूँ, तो इसलिए यहाँ ले लिया है ऐसे। अभी ये लोग फुल्ली सेल्फ फीड हो गया है। अभी हैंड फीड करवाने का कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए यही सही समय है क्योंकि और भी नया चिक आने वाला है घर में और यहाँ प्लेस थोड़ा कम है मेरा, तो इसलिए सबको एक साथ रखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए मजबूरन भेजना पड़ रहा है। दिल तो नहीं करता है कि फार्म में भेज दूँ, पास ही रखूँ, ऐसे दिल चाहता है, लेकिन फिर भी मतलब तो फ़िलहाल लेके ही जाना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए चलते हैं। और फ्रेंड्स, अभी तो मैं फ़िलहाल गैरेज में आ चुका हूँ और आज मेरे साथ कोई नहीं है। मतलब इसको अगर कोई होता तो मोटरसाइकिल का पीछे बैठ के अगर इसको पकड़ लेता तो अच्छा होता। तो फ़िलहाल तो कोई नहीं है, तो इसलिए हमको ही मतलब अकेले ही लेके जाना पड़ेगा। ये कुछ रस्सियाँ लेके आए हैं और इसका पीछे बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब टाइट करके बांध लेंगे इसको, ताकि मतलब और थोड़ा केयरफुल रहना होगा हमको, धीरे धीरे हम जाएंगे हैं। तो तैयार कर लिया है मैंने, तो एक बार फ़िलहाल देख ही लीजिए। ये बहुत एकदम मज़बूत हो गया है और ये गिरने का कोई चांस भी नहीं है। ठीक है, तो फिलहाल चलिए। और शूट नहीं कर सकता अकेला हूँ, मुश्किल हो जाएगा। और कमेंट्स में किसी भाई से आपने बताया था कि बाइक चलाने वक्त शूटिंग करना वो मतलब खतरे से खाली नहीं है, वो आपने सही बोला था। तो चलिए चलते हैं फार्म में, जाके फिर वीडियो बनाएंगे। फ्रेंड्स, मेरा फार्म 7 किलोमीटर दूरी में है, 7 किलोमीटर। तो लगभग मैंने आधा रास्ता क्रॉस कर लिया और बीच में थोड़ा सा रुक गया ताकि इन लोगों को एक बार चेक करने के लिए। तो एक बार चेक कर लेते हैं और उसके बाद फिर से मतलब स्टार्ट करेंगे, जाएंगे फार्म में। शायद आप लोगों को ठीक से दिखा नहीं पाया, तो फिलहाल मैंने चेक कर लिया, ये लोग बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और ये जो बकेट मतलब मैंने जो बाइक के साथ बांधे हैं ये भी बहुत ठीक ठाक है, मतलब कोई लूज़ वगैरह नहीं हुआ, एकदम बिल्कुल सही है। तो चलिए चेक कर लिया, फिर से चलते हैं, पहुंच जाते हैं फार्म में।
और एक बार चेक करके देख लेते हैं कि कोई प्रॉब्लम आया कि नहीं। स्टेप अप, स्टेप अप, स्टेप अप, स्टेप अप, गुड। मन भर के खाओ अभी, कम ऑन। इन लोगों को अभी पूरा छोड़ दिया है यहाँ। अभी लगभग 3 महीना ही इन लोगों का एज हो गया। मैंने पहले बोला था कि 2 महीने से, लेकिन गलती से बोल दिया था 2 महीने से ज़्यादा था। मतलब मेरे घर में था 2 महीने और 15 दिन के उम्र में मैंने लेके गया था और 2 महीने से ज़्यादा मेरा घर में था। सॉरी, खाता है कि नहीं? नहीं, अभी मतलब सुबह ही इन लोगों को मैंने फिट करवाया, लास्ट हैंड फिट करवाया, तो इसलिए मतलब नहीं खा रहा है। लेकिन पहले मैंने चेक करके देख लिया था कि ये लोग सेल्फ फिट, फुल्ली सेल्फ फिट में आ गया है। अभी पेट पूरा भरा हुआ है इसलिए खा नहीं रहा है। और मेरा बाकी बर्ड्स का, बाकी पैरट्स के लिए भी खाना तैयार कर लिया है। चलो स्टेप अप, स्टेप अप, स्टेप अप। फिर भी नीचे आ जाओ। थोड़ा थोड़ा फ्लाई भी कर पा रहा है। ज़्यादा देर तक बाहर रखना सही नहीं रहेगा। हेलो, एकदम बिल्कुल नया जगह है इसलिए थोड़ा तो डरेगा नहीं, मतलब थोड़ा नया जगह से, मतलब नया जगह में जैसे होता है इधर उधर देखेगा, घूमेगा, उसके बाद ही फुल एक्टिव होगा ये लोग। और इन लोगों को यहाँ छोड़ के जाने का मन भी नहीं कर रहा है। और क्या करें, इनको तो रखना ही है क्योंकि फिर से नया नया जो चीज़ हैच हो रहा है उन लोगों को भी लेके जाना है, तो इसलिए तो रखना ही पड़ेगा। तो बहुत ही प्यारा ये 3 चीक है। और इन लोगों को अगर मैं ट्रेनिंग करवाऊंगा तो बहुत ही ज़्यादा वक्त देना पड़ेगा, लेकिन वक्त का थोड़ा मुश्किल होता है, बहुत कमी है वक्त का, इसलिए ठीक से ट्रेनिंग भी नहीं करवा पाता हूँ। तो ठीक है, इस बार कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा ट्रेन करें इन बर्ड को। पहले 2-3 साल पहले थोड़ा वक्त ज़्यादा मिलता था तो तभी बहुत सारा बर्ड्स को मैंने ट्रेंड भी किया था, मतलब फ्री फ्लाइट का या छोटा छोटा जो ट्रिक्स होता है वो सिखाया था। उसके लिए बहुत टाइम स्पेंड करना पड़ता है इन लोगों के साथ। लेकिन अभी फ़िलहाल बिजनेस के लिए थोड़ा, मतलब इस बिज़नेस के लिए नहीं, मेरा फैमिली जो बिजनेस है उनमें पूरा इन्वॉल्व हो चुका हूँ, तो वहाँ भी बहुत सारा वक्त हमको देना पड़ता है, इसलिए टाइम का थोड़ा कमी है। फिर भी कोशिश करेंगे। तो फिलहाल चलिए छोड़ देते हैं। और मेरा केज के अंदर यहाँ बहुत बड़ा एक फ्री स्पेस मैंने बना के रखा है। जब कोई हैंड फीडिंग चीक को मैं लेके आता हूँ फार्म में, तो यहाँ ही छोड़ देता हूँ खुला, ताकि वो मतलब जब भी वक्त मिले आके उन लोगों को फ्री फ्लाइट या छोटे छोटे ट्रिक्स आसानी से मतलब सिखा सकूँ।
तो फिलहाल इतना बड़ी जगह में पहली बार इन लोगों को छोड़ना ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि जो खाना हम देंगे वो कहाँ है ढूंढने में या थोड़े प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए पहले 2 दिन के लिए, 2 या 3 दिन के लिए इस केज के अंदर ही, ठीक से एक बार देख लीजिए, इस केज के अंदर ही मैंने एक छोटा केज यहाँ रखे है और 2 या 3 दिन के लिए यही मतलब इस केज, ये जो केज है इस केज के अंदर हम रखेंगे इनको। तो फिलहाल इस केज के अंदर ही हम छोड़ेंगे। तो जाओ, चले जाओ। नहीं जाना, जाओ जाओ, चले जाओ। और आप भी चले आइए। और ये जो सन कॉर्नियर है ये पूरा फ्लाइट कर पाता, लेकिन एक वीडियो मतलब वो ट्रिम मतलब कैसे ट्रिम करते हैं फेदर को, हाई फ्लाइंग फेदर को, उसके लिए मैंने वीडियो बनाने के लिए इसको ट्रिम किया था। तो 1-2 महीने के अंदर फिर से इसका नया फेदर आ जाएगा, इसलिए कोई चिंता की बात नहीं। और ये दोनों अभी से यहीं रहेंगे। नहीं, ये अगले दिन का खाना है, तुम लोगों के लिए फ्रेश खाना मैं लेके आ रहा हूँ। और 2 या 3 दिन के बाद मैं ये पूरा मतलब इन लोगों को इस बड़े केज में छोड़ दूँगा, ताकि बहुत ही मज़े से ये लोग रह पाए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपना जो सारा दोस्त है उन लोगों में शेयर भी कर दीजिएगा। और आपने मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। और सब्सक्राइब बटन प्रेस करने के बाद देखिएगा कि उसका पास में एक बेल आइकन आएगा, उसे भी दबा दीजिएगा, ताकि मतलब मैं जब कोई मतलब नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन डायरेक्टली आपका मोबाइल तक पहुँच जाएगा। तो बाय बाय फ्रेंड्स।